My dear students, today's our concept is translation in sound of animal. Animals कौन कौन सी साउंड में बोलते हैं, कौन सी साउंड निकालते हैं, वो डिफरेंट साउंड्स के बारे में आज हम देखते हैं। आज स्पोकन में हिंदी के सेंटेंस में जिस प्रकार से हम यूज करते हैं उसी प्रकार से हमें इंग्लिश का ट्रांसलेशन भी जानना चाहिए। तो मैंने कई कमेंट आया था तो देना उचित समझा कि इसके बारे में भी एक वीडियो दे देते हैं। जैसे हाथी चिंघाड़ते हैं, यहाँ एलिफेंट जो है वो प्लूरल नंबर में है, इसलिए एलिफेंट्स ट्रम्पेट, चिंघाड़ना की अंग्रेजी ट्रम्पेट, इसलिए वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगाया गया है एलिफेंट्स ट्रम्पेट। दूसरा है जानवर रंभाते हैं, रंभाना की अंग्रेजी होती है लो, कैटिल लो। फिर थर्ड नंबर है गधे ढींचू ढींचू करते हैं, ढींचू ढींचू की अंग्रेजी होती है ब्रे। यहाँ गधे प्लूरल नंबर में है, बहुवचन में है, इसलिए एसेस ब्रे, गधे ढींचू ढींचू करते हैं। भले दो बार यहाँ आया है लेकिन मीनिंग इसकी ढींचू ढींचू की, ये जो गधे की जो आवाज निकलती है उसकी अंग्रेजी ब्रे होती है। अब नेक्स्ट है भालू घरघराते हैं, तो वो घरघराने की अंग्रेजी जो है ग्राउल है, GROWL। बियर्स बहुवचन में है, प्लूरल नंबर, बियर्स ग्राउल, भालू घरघराते हैं। ऊंट गुड़गुड़ाते हैं, ऊंट को कभी अगर आपने देखा होगा तो गुड़गुड़ की आवाज करते हैं, उस गुड़गुड़ की आवाज की अंग्रेजी है ग्रंट, कैमल्स ग्रंट, ऊंट गुड़गुड़ाते हैं। अब बिल्लियां म्याऊ म्याऊ की आवाज करती हैं, तो जब बिल्लियां म्याऊ म्याऊ, बिल्ली की बोली क्या होती है, म्याऊ म्याऊ की बोली करती है, म्याऊ की अंग्रेजी म्यू होती है। कैट्स म्यू, हमको इतना ही देना है, ये दो बार म्याऊ म्याऊ की आवाज आ रही है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, म्याऊ म्याऊ की अंग्रेजी म्यू होती है। बिल्ली की आवाज है, वो जो साउंड है उसकी अंग्रेजी होती है म्यू। कुत्ते भौंकते हैं, ये जनरल बात है। डॉग्स, यहाँ डॉग्स है, डॉग्स कुत्ते भौंकते हैं, प्लूरल नंबर हो गया। यहाँ बार्क भौंकते हैं, अगर कुत्ता भौंकता है होता तो यहाँ डॉग बार्क्स, तब ये जो वर्ड है वो प्लूरल नंबर में हो जाती। घोड़े हिनहिनाते हैं, अब घोड़ा की हिनहिनाने की आवाज की मीनिंग क्या होगी, नी, NEIGH, नी माने घोड़े को हिनहिनाना, हॉर्सेस नी, घोड़े की हिनहिनाने की अंग्रेजी नी है, घोड़े प्लूरल नंबर में है इसलिए हॉर्सेस नी, सिर्फ इतनी बोलना है। गीदड़ रोते हैं, तो गीदड़ की अंग्रेजी क्या होती है, जयकाल्स, जयकाल माने सियार या गीदड़। अब यहाँ प्लूरल नंबर में है इसलिए यस लगा दिया, जयकाल्स हाउल, हाउल माने, अब यहाँ भी हाउल की अंग्रेजी जो है वो रोने की आवाज में आ गया। अच्छा, उसके बाद मेमने, जो भेड़ के बच्चे होते हैं, मेमने बां बां की आवाज करते हैं, तो क्या माने मेमना, लैम। हम LAMB जो होता है, तो बी जब लास्ट में आता है तो ये बी को साइलेंट हो जाता है, इसलिए लैम होता है। हम लैम नहीं करते, लैम, तो यहां बोलेंगे लैम्स, बी को साइलेंट कर देंगे, लैम्स ब्लीट, ब्लीट माने मेमने की आवाज बां बां की। शेर दहाड़ते हैं, शेर बहुवचन में है, लायंस रोर। बंदर गुर्राते हैं, मंकीज चैटर। तो ये अनुवाद जो ट्रांसलेशन है, छोटे छोटे ट्रांसलेशन आपको जानना चाहिए, क्योंकि स्पोकन में इसकी बहुत आवश्यकता पड़ती है।
हम इन छोटे छोटे सेंटेंस के माध्यम से अपनी इंग्लिश स्पीकिंग को सुधार सकते हैं। आगे हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा पक्षियों, बर्ड्स साउंड, साउंड ऑफ बर्ड्स। पक्षियाँ कितने प्रकार की आवाज़ निकालती हैं, उस पर हमारा नेक्स्ट वीडियो प्रिपेयर्ड है, मैं आपके लिए पेश करेंगे। उससे पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ ले सकें और अपनी इंग्लिश स्पीकिंग सुधार सकें। थैंक्स फॉर माई वॉचिंग वीडियो।